أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عبيد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أبد الفضل والكرم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله عليك وعلى آلك وصحابك الصلاة والسلام. آج ہم اور آپ حضور سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ کے فیض و کرم سے بارگاہ شیر کے شیر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا عقیدت و محبت کا نظرانہ پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے. یہ سرکار شریف شیر سنت رضی اللہ تعالیٰ کے عرض مبارک کی آخری مہینے ہے اور اس کے بعد پھر چاند کے نکلے گا. اے باپ جمع ہوں گے پھر چاند کے نکلے گا انشاء اللہ. اے باپ جمع ہوں گے اس ماہ کے آنے تک ہم جانے گا اللہ تعالیٰ زندہ رکھے گا تو دوبارہ جمع ہوں گے. اگر ہم نے بلا دیا اللہ تعالیٰ اپنے خیر حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کرم میں نور و نکھر کے نغموں کے ساتھ ایمان سلامت لے کے دنیا جائے. اس دور میں ساری گاؤں کا بل و ثواب ساری گاؤں کا افضل و اعلیٰ ایمان کی ہوگا. اس لیے سب سے زیادہ خطرناک دور ہے. آج سے 1500 سال پہلے سوالی میرے آپ کو بولا تھا لداروں کے اور میرے سنگر نے فرمایا تھا قیامت جو قریب آئے گی تو ایمان کا سنبھالنا ہتھیلی پر ایمان اور اہنکار سے زیادہ مشکل ہوگا. یہ وہ دور آ گیا, یہ وہ زمانہ آ گیا. ایمان کا سنبھالنا اہنکار رکھنے سے زیادہ دشوار ہے. میرے آقا نے خبر دی کہ قیامت جب قریب آئے گا نہ تو اس کا مسلمان ہوگا تو اب اٹھے گا کافر ہوگا, اور صبح کو سوئے گا ایمان والا ہوگا شام کو اٹھے گا کافر ہوگا. یہ وہی دور ہے. اپنے ایمان کی سلامتی کی خیر بناؤ. یہ سرکار شیر شیر خدمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کرم ہے. میرے آقا عمر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اطلاع کی خبر دی, ارشاد فرمایا کہ ایک وقت ہوا آئے گا جب پوری دنیا میں کفری کفر ہوگا, لیکن اس وقت بھی سات اللہ کے نیک بندے ہوں گے جو طواف کعبہ کر رہے ہیں, جو طواف کعبہ کر رہے ہوں گے. میں نے بھی اس حدیث پاک اپنے آقا کے فرمان کو پڑھا اور دیکھا اور سوچا, میرا ایمان یہ بول اٹھا کہ جب سے وہ ذات کو ایمان والے ہوں گے اور کم کیا تھے ایمان والے وہ چھوٹے ہوں گے تو ان ساتھ میں ایک ضرور حضرت ہوگا. ایمان کے ساتھ نام مارو ایمان والوں کا ساتھ رہی تھی تو ایمان والوں کا ساتھ بھی دنیا لے جائے گا. میں نے غور کیا اور دیکھا کہ جو وقت آئے گا وہ تو وقت والے جانیں گے جو نیک رہیں گے اور دیکھیں گے, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آج الحمدللہ اگر اعلیٰ حضرت کے صدقے میں ایمان سلامت اور حکمتیوں کا ایک حکمتی ایمان والے ہیں تو کسی سودا نہیں کر سکتا, کسی سمجھوتا نہیں کر سکتا. ہر ایک سے بر بلا بر جتنا ہم بات کرتے حکمتی وہ ہوتا ہے یہ ایمان جو مضبوطی سے قائم رہتا ہے. یہ سرکار سے بے شہر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ اور اوقات ایمان والے ہو اور آتے رہو گے جاتے رہو گے ایمان دلا پاتا رہے گا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے نیتا نبی کی جائے وہ نیتا ہوں گے جنہوں نے نیتا کیا سیکھی ہے ہم نے حضور مشاہدے کے جاتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیکھا ہے کہ بیٹا میرے بھائی دنیا میں رہ رہا کاقا کے دیوانے بن کے رہنا نیتا بن کے نہ رہنا. آج بھی الحمدللہ ہمارا یہی نعرہ ہے نیتا نگری جائے پہاڑ جو چورے ہم اپنے آقا کے دیوانے کبھی تھے اور آج بھی ہے اور انشاء اللہ تعالیٰ ہمیں کریں گے ان کا نام لکھے رہے گی. خالقہ کیا ہے؟ خالقہ کیا ہے؟ ارے جام جو بھی اٹھا لے بنا اسی کا ہے اور جس جگہ بیٹھ کے پی لے میں کھانا اسی کا ہے. خالقہ ہم پہ ہے ہم خالقہ پہ نہیں ہیں. تو ہم کو خالقہ کا وقار باقی رکھنا اور سنبھالنا فرض ہے ضروری ہے لازم ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ خانقاہ کے اندر جو کسی نے کہا خانقاہ خانقاہ ہو پیر جو ہے پیر ہو گئے تو حقیقت یہ ہے. آج مرید آتا ہے نا تو جو پیسے والا ہوتا ہے وہ اندر آتا ہے کافی پیتا ہے جو غریب ہوتا ہے دروازے پہ تھکا کھاتا ہے جو غریب ہوتا دروازے سے دھکا کھاتا ہے. لیکن الحمدللہ ہم گناہگار فقیروں کے یہاں غریب آتا ہے گود میں بیٹھتا ہے اور جو مالدار آتا ہے اس کو دور رکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پہ ارشاد فرمایا ہے جدید دنیا کی دولت اللہ کے رسول سے دور کرتی ہے. ایک صحابی رسول کے نبی میں آئے پردے کے باہر سے آئے تھے بیٹھ گئے ٹھیک مسلے کے پیچھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے تشریف لایا کرتے تھے اور میرے آنکھ کے پیچھے جگہ لیا کرتے تھے وہی بیٹھا کرتے تھے. جب وہ بیٹھ گئے سیدھی سنور آئے کیسے بیٹھ میں کہاں بیٹھے میری جگہ کہاں میرے بھائی نے آبی نے دے دی پریشان ہو گئے حیران ہو گئے کتنی دین کی اور کتنی میرے آقا کی محبت تھی بے غیر بے قرار ہو گئے. میرے آقا نے فرمایا تھا کہ مصلی امام کے پیچھے سب سے زیادہ ثواب ہے آج میں تو دور ہو جاؤں گا دوا میرا کم ہو جائے گا. تیر گئے تیر گئے خیال آیا جیب میں دیکھا تو کچھ سکے نکلے وہ پیسے نکالے اور پیسے نکال کے ان کے قریب آیا تو نے ارادی سے کہا ہے میرے بھائی کیا یہ تم کو ضرورت ہو تو پیسے لے لو مجھ سے. وہ سفر میں آئے تھے مسافر تھے فرمایا اگر دے رہے تھے تو سیدی کبھر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دے دیئے تیرے بعد اب کیا ہو کہ اگر آپ مناسب سمجھے تو اس جگہ جہاں آپ بیٹھیں گے مجھے دے دیجیے اور ادھر بیٹھ رہے ہیں وہ صحابی رسول وہاں دوڑ رہے مجھے جگہ بیٹھ رہے تھے. تھوڑی دیر بعد نماز ہوئی نماز کے بعد میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی دولت اللہ کے رسول کو دور کر کے میرے آقا نے فرمایا کیا بات آج تو چوتھا تماشا ہوا کیا ہوا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا
आज दुनिया के दौलत ने जदी को अल्लाह के रसूल से करीब कर दिया। क्या बात, क्या बात, ये बात नहीं है। मेरे आका तेरी अकबर की जबान कहलाना चाहते, जानते करते, इसलिए कि मेरे आका रजी अल्लाह तआला ने ऐलान फरमा दिया, और कोई है क्या सोचते नहीं हो वाला, जब ना खुदाए तो पा तुम्हारे हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तदी इसमें क्या है कि दुनिया की दौलत तदी की जेब में थी तो तदी का अल्लाह के रसूल से दूर था, और जब वो दौलत थी तो उन सहाबी के में चली जाए तो वो सहाबी दूर हो गया, तदी का अल्लाह के रसूल से करीब हो गया। तो दुनिया की दौलत से मोहब्बत करो, लेकिन इतनी या अल्लाह आपको दौलत दुनिया वो दे जिससे दीन की खूब खूब खिदमत कर सके। दुनिया की दौलत ईमान लगा देती है, मालूम है कितने लाखों करोड़ों और वो संतों लोगों का ईमान बिगड़ गया। ईमान की इबादत तुम ज्यादा दूर रहो, और आज का ज्यादा लोग जेब कर रहना चाहिए, बाढ़ में जाए चूल्हे ले जाए ईमान मां ईमान से ज्यादा दूर हो गए तो ईमान से मुर्गी भी कमजोर हो गए। आज मुर्गी भी कमजोर हो गया, ये पोजिशन ये दौर आ गया है। हमारी बातें आतंकवादी बातें, हमारे गुफ्तगू दम कर कहीं करते गुफ्तगू तो हमारे गुफ्तगू कहते हैं हशमती है, अल्हम्दुलिल्लाह हम हशमती हैं कहते रहे, और इतनी हशमती अच्छे के साथ जन्नत के दरवाजे पे पहुंचेंगे तो नारा लगाएंगे या शेरे जन्नत जिंदाबाद। सरकार ने जन्नत रजी अल्लाह तआला ने वाजिब कराई है, आपको और आपको लेकर जन्नत में जाएंगे। कार्तिक का रात आज हजार का लोग नजर जेब के रहेंगे, जेब लाते जाओ भरते जाओ लाते जाओ भरते जाओ लाते जाओ फटते जाओ। आज भी लोग आप फकीर को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया में घूमने के लायक ना रखा, उसका कारण एक होने का पड़ा अल्लाह के रसूल को या करता और दुआ करता है मौला मामून को। तो बात क्या कह रहा था, ये शेर भी शेर हिम्मत रजी अल्लाह तआला के उर्दू मुबारक की आखिरी महफिल है। कौन शेर भी शेर है जो अपने दौर में तनाव और धक्का और मिसाल पे बनाया तो भी मिल जाए तो अभी हो रहा है पच्चीस दफा रहे तमाम आकाश में बोल में बैठे सारे बोल बैठे और वो और नहीं देते आज के लुटिया ठोस मौलाना मौलाना लुटिया ठोस मौलाना वो वाला काफी मौलवा जो एक एक अपनी जगह इल्मों पर तो कमाल का तो तुमने बुलंद वाला था वो मौलवा है, और बीच में उन्होंने मुझे ज्यादा नहीं चाहता है चाहता है आला आला बैठे अचानक रुकिया लगी रुकिया अल्लाह का नाम ने एक सवाल किया बोला एक महिमा और माता वो उलमा के हाथ में जिनकी बात पत्थर की लकीर हुआ करती थी। तो वो मुजादन ने सवाल किया मुजादन से कि कहते हैं मुजादन
वो जवाब देगा मेरे आला हजरत के मकाम को बताओ। हुजूर शेर विशेष इज्जत दी अल्लाह तआला ने खाना तलाब में बना रहे आदमी ने लगे कहा हुजूर मुत्तिया ने नींद आ रहा बुलाया नंगे पैर को मस्जिद बीबी जी में हाजिर आया हुजूर आपने मुझको तलब फरमाया है फरमाइए हाथ है तो पकड़े कहूर फजूर आपका आता किया हुआ खाना खा रहा था भाई जी हाथ हो गया मुखिया ने मेरे मुझको आए फरमाइए मेरा आला सिस्टम मारा देखा ये काजी गया इन जगह काजी कौन है कहता है अब मेरा पैगाम सुनना नहीं ले पाए बाकी वो तरकार चीज में से हिम्मत रदी अल्लाह का नाम कहे तो थोड़ी मदद कर रहा था हलवा पराठा खा के मदद नहीं कर रहे जिंदगी नाव पे लगा के मदद कर वो चीज में से हिम्मत रदी अल्लाह का नाम जिन्होंने भगवा कपड़े पहने की दौड़ गली गली पीछे कुछ नगर नगर दगर दगर गए करने के लिए इनके लिए आज तक बच्चे में मलमलिया माल खा रहे हैं आज तक कोरमा मिला रहे आज तक दूधी रोटी मिल रही है लेकिन मेरे जब खा रही है बोचे भगवा कपड़े पहन कर और रात के अंधेरे में मंदिर भी लग कर रही है कोई आज कोई मस्जिद तो मंदिर बना लेंगे ये उदाहरण है ये कहते हैं मंदिर भी टूट जाए चाहिए नहीं जाए मंदिर बन जाए हम तो भाट भाई हैं हम भाटा वाली बोली बोलेंगे और हम मंदिर बना आप भी मंदिर चाहिए दोगे आज मंदिर मंदिर चाहिए दोगे तो फिर वो भी एक आप मंदिर बना वाह आज हजमती मंदिर में ताला लगा है जो कभी हमारे बचपन में बापरी मंदिर में ताला लगा था हम बड़ी हैरत करते थे बापरी मंदिर को ताला मुसलमान बाबरी मस्जिद के ताले को उछल जाए आज हजमती मस्जिद में ताला है ओ कर हजमती मस्जिद से देखा होगा ताला लगा कितने जमे बोला सके लेकिन हाय हो हाय हो वो शिरडी से जब अंदर की मस्जिद आज उसमें ताला लगा जुमा ना हो पाए आज वहाँ एक बाबी को इतने बादान पढ़ने की इजाजत है आज वो मस्जिद के चार पदों पर बिना नेता नगरी ने बर्बाद कर दिया कर दिया ईमान ईमान बर्बाद कर दिया और कह दिया ईमान बर्बाद हो करने के बाद जब ईमान गया तो दिन का थोड़ा जब बात कर ले दिन देता है तो अगले चीन देता है ऐसा ईमान गया ये कह दिया जो ख्याल जो प्लान जो प्रोग्राम भाजपा का भी मेरा है ईमान रह गया भाजपा का बयान नहीं है कि मुसलमानों को छुट्टी करो तो तुम मुसलमानों को छुट्टी करने के बाद में तुम मुतफिक हो बादशाह पाका बयान तो ये हिदाया यकीनी को बदल दो तीन तलाक ने की तरह होगी तुम कह रहे तो हमारा वही नहीं हमारी वही है मैं राज भाग को तुम चली गई ना लेना ही नहीं ना ही लेना ही बात करते कर रहा था सरकार मुख्यालय ने फरमाया मेरे आयात के मदर को बुलाओ कितना इतमाद कितना भरोसा था जब भी जब सरकार शेर में शेर लेता था रबी अल्लाह ताला ने का जब इंतकाल हुआ और इत्तला बरेली थी कि जी तो लोग कहते थे हुजूर मुख्यालय ने रबी अल्लाह ताला ने को चश्माने मुबारक के आगू देते या तो उनके इकलौते अकेले शहजादे के इंतकाल के लिए क्या शेर पे शेर सुन्नत के इंतकाल का जब खबर पाई शेर पे शेर सुन्नत के इंतकाल और उसके बाद करबला इशार फरमाया बंदस्ता इशार फरमाया तीन साढ़े तीन सौ मौलवी जो काम ना कर सके लेकर मेरे शेर पे शेर सुन्नत का अकेले किया ये
या तो बादशाह जानता है या जौहरी जानता है, अरे नहीं जानता है। आज वाले चाहना वाली गए हैं, चाहे वो बात भाई गए हैं, लेकिन जो गुजर गए वो जानते थे छेड़े छेड़े गुजर क्या थे। तो सरकार को क्या करने में पाया अहूर्ष रहे छेड़े छेड़े गुजर तो फरमाया कि हुजूर कहते कला फरमाया ये चार फरमाया ये और हमारे ग्राम की मस्जिद है सब लोग जमा हुए मिट्टी हुए मैंने इस्तेमाल किया वो बहुत जल्दी फिर से करते हैं तो उसे बेचे जनता का लगिया उदूर फिर क्या जवाब दिया हर रात में सही तो रोलमा भी है मौत के हाथ में हिल भी है आप में दिमिलत भी है उदूर सैयदना मुक्ति आलम हिल भी है शेर बेचे जनता की अल्लाह उदूर क्या जवाब दिया अपने अपने पिता के मुताबिक जवाब दी। वो जवाब किसी याद आता जो आज आदत नहीं याद कराया उनमें तो किसी को आज आदत नहीं याद नहीं कराया उच्चे में चिल्ल चिल्ल तना थे जिसको आज आदत ने जवाब आता बताया खेल में चिल्ल चिल्ल के बुलाए आदत थी कि जब तकलीफ फरमाते थे जब मुनादा फरमाते तब बोला कि आज आदत का दस दिन मुबारक करके रखा एक ही बारात के बारे में आते हैं अभी हुजूर शेरे शेरे सुनत रबी अल्लाह तआलानों के मुरादों की का मजमुआ छपा है इंशाल्लाह तआला एक मुरादा ने मिला की वजह से रुका हुआ है वो मेरे दामाद माता मोहम्मद अजीब साहब के जिन्हें ने किया है वो उसको लाकर देंगे इंशाल्लाह तआला फिर मुरादों का मजमुआ है मेरे पास रात की बात हो रही थी मैं का मेरे शेर पे शेर हिम्मत रबी अल्लाह तआला नो ये मुनादो को मजमुआ है आज मौलवी अगर दीदा रेडी की दाद देख ले और पढ़ गए तो कसम खुदा की वो ऐसा मुनादी हो जाएगा कोई उसको हवा ला सकेगा फिर शेर पे शेर हिम्मत के मुनादे जो मजमुआ भी आने वाला है तो सरकार शेर पे शेर हिम्मत रबी अल्लाह तआला नो से हुजूर मुख्तियार में हिंदे सवाल फरमाया सरकार से विषय ने सुंदर रजी अल्लाह फरमाए कितने क्या जवाब दिया था क्या जवाब सुने सुनने के बाद मुस्कुराहट दो लफ्ज में कायनात में बैठे पूरे के अंदर पूरा जहान जमा कर देते हैं फरमाते सरकारी ज्यादातर तो मैं अर्ज करूँ कहा आपको सीधी तो बुलाया बताइए कि मुझे भी किसे कहते हैं मेरे की शेर में शहरे रदी अल्लाह तआला ने फरमाया जो काम नबूवत का करे और नबीरा उसको मुजद्दद कहते हैं सुभान अल्लाह काम नबूवत करे लेकिन नबी ना हो शेर में शहरे खुद ने दबा मुख्तियार में ने कूद कर बोल भी शेर में शहरे माये मेरे मदर का मेरे आला की मदर काम सिर में शेर सुनत रजी अल्लाह तआला ने मदर आला आदत थी मदर आला आदत ने जो कहा ऐसे नहीं कहा है सुनत का हिंद ने है हमारा ही पिया शेर बेचैन सुनत रजी अल्लाह तआला ने की मदर और मदर ऐसे नहीं मदर कामिल थे मदर कामिल थे इसीलिए जब मैंने बड़े निश्चित रजेद तालीम था मैंने उन्हें जनन से अर्ज किया हुजूर ये फरमाए कि मेरे आका मौला का धंधा को मेरी भाई वसलम के हम आबाए मुबारकम के लिए पेश हुआ गया मुफ्ती आदम हिंद ने गुनाहगार को दूर कर देखा फरमाया तुमको किसी ने दिखाया बताया या सुनते कह रहे मैं तो आप डाला में नहीं आ रहा था तो हाथ से दायर दहन पे बात आई तो मुफ्ती आदम हिंद ने मुस्कुरा कर फरमाया बेटा मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमामा को मुबारक कितने पे
या तो अदालत जवाब देते या तुम्हारे बाप को बोले मुबारक थी का मकसद यह था कि उर्स में आते हो आते रहो अकीदत के साथ मोहब्बत के साथ और हाजी के लिए करते रहो। तब से पहली दुआ यही हाजी के बाद कि हमको अल्लाह ताला कब के अंदर तक ईमान की सलामती आ गया। जो ईमान सलामत किया तो ले गया वही कामयाब है। जैसा ईमानदार हो गया माशाल्लाह वही बर्बाद बड़े हो जाइए सलात सलाम। मुस्तफा जाने रहमत Yeah.
Kadar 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 kadar
उम्मे हबीबा उम्मे हमजा हजरत मारिया कबरिया हजरत उम्मे ज़ैनब उम्मे कुलसूम तमाम उम्महातुल मोमिनीन खुलफाए राशिदीन आला नबीना व अलैहि सलातुल तस्लीम की बारगाह ने करम में नजर है और हजरत बोल फरमाए तमाम शोदाए बदर शोदाए और शोदाए करबला शोदाए तबूक शोदाए जमल शोदाए खैबर शोदाए सफाए शोदाए हुनैन असहाबे जिफा हक फुकाए मदीना बिलखुसूस आशिक रसूल सैयदना सरकार उबस तदी बिलाल हबशी सलमान फारसी सैयद शोदा सरकार अली रहमदा हजरत इमाम मुस्लिम हजरत के हसरैन करीमैन सरकार पीर पीर मीर मीरा शाह दीना हुजूर शहंशाह बगदाद सैयदना सरकार उबस पाक शेख अबू मोहम्मद मुहयुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी हसनी हुसैनी बगदादी रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन वअला नबीना सरकार अच्छे बोलिया शादी मियां रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन की बारगाह में इज्जत व वकार में नजर है मौला से कबूल फरमाए सिलसिला में सिलसिला के खुसूस के खुसूस के खुसूस हुजूर सैयदना सरकार आला हजरत मुझे तेरे दीन व मिल्लत फादर करीम भी रजी अल्लाह तआला अन्हु आज के जिला खामादा इकराम आपके वालिदैन करीम हैं बिलखुसूस तालुक मुतकल्लबीन हजरत अल्लामा नकीली खान साहब कबला हजरत अल्लामा रज़ाली खान साहब कबला आपकी वालिदा मोहतरमा आपकी ज़ौजे मोहतरमा आपके खाले ग्राम आपके खालात ग्राम आपकी आपके अम्मान ग्राम आपकी अम्मात ग्राम आपके शाहजादान आली तबार आपकी आपकी हमशीर गान तमाम खानवादे आला हजरत अल्लाह तआला मुबैन की बारगाह में करम में नजर है महाराज से कबूल फरमाले फिर बुजुर्ग इसके जवाब उस्ताद जमान अल्लामा हजरत खासा अब्दुल्ला सरकार मौजूद इस्लाम सरकार हुजूर मुफ्ती आलम बिन रबी अल्लाह तआला की बारगाह में आमा की बारगाह में करम में नजर है महाराज से कबूल फरमाले हजरत अल्लामा हजरत खासा अब्दुल्ला शाहजादे उस्ताद जमान अल्लामा हजरत खासा अब्दुल्ला और उनके शाहजादे अल्लामा तहसील रजा खान साहब कबला अल्लामा हबीब रजा खान साहब कबला अल्लामा सिनर रजा खान साहब कबला अली को रहमत और रिजवान कुत्ते आलिया कादरिया पर गादिया में और नामेला मस्जिद पे सिटी कब्रिस्तान में और किले में मोहल्ला जखीरे में मोहल्ला शाहबाग में और मोहल्ला काकर टोले में आना फरमाने वाले जुमला खानवादे आला हजरत और जुमला शहदाए इस्लाम बिलखुसूस शहर करीमी के नवाब अब्दुल रहमान अब्दुल्ला तआला अलीम अजमईन की बारगाह में करम में नजर है मौला से कबूल फरमा दे सिलसिला बिस्मिल्लाह हुजूर सैयदना सरकारे मदरे आला हजरत फरवंदे आला हजरत रहमते आला हजरत नेमते आला हजरत करामते आला हजरत हुजूर सैयदना सरकारे शेर में शेर सुन्नत रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन की बारगाह में करम में नजर है मौला से कबूल फरमा दे उनके सच्चे पक्के जानशीन हुजूर सरकार मशाइख मिल्लत की बारगाह में करम में नजर है मौला से कबूल फरमा दे शेर में शेर सुन्नत के तमाम तमाम खानवादे इकराम उनके और उनकी शहजादियाँ उनके शहजादे जो दुनिया के सफर और उनकी फकीरगान जो दुनिया के सफर आकर तैयार कर चुके मौला सबकी बारगाह में करम में नजर है मौला से कबूल फरमाए शहर फिर भी मैं आराम फरमाने वाले जुमला हजरत शोदाए इकराम की बारगाह में करम में नजर है मौला
تمام سلسلے اسلامیہ بالخصوص سلسلے عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ محمدیہ و حضرتیہ و مشاہدیہ و سلسلے عالیہ قادریہ سوربردیہ و نقشبندیہ چشتیہ رفعیہ کبیریہ اقلولائیہ و سلسلے حسنیہ و حسینیہ و سلسلے قلندریہ و سلسلے شکتاریہ و سلسلے منامیہ و سلسلے ویسیہ و سلسلے غفاریہ و سلسلے وارسیہ و سلسلے شفیہ تمام سلسلے اسلامیہ کے ذریعے عوام و انصار ان کے متعلقین ان کے محبین ان کے خلفائے کرام کی بارگاہ میں کرم نظر ہے مولا کو قبول فرما دے پروردگار عالم اپنے نفوس سے خوشیا اور ہمارے سلسلے کے پیارے مشاہد طریقت رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کی سلطے صفحے میں ہم جملہ حاضرین حاضرات کے جتنے بھی عزہ احبا اور شدار ناتے دار رابطدار والدین دنیا سے سفر آخرت اختیار کر چکے ہیں مولا ان کی روحوں کو بھی اس کے ثواب نظر ہے مولا کو قبول فرما لے تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات اولیاء اتقیاء صوفیاء اقاب ابدال افراد اوقات سلاطین اسلام مجاہدین اسلام کی بارگاہ میں کرم میں نظر ہے مولا کو معاف فرما دے مولا ہم لوگ کو بار بار باقاعدہ
सत्य हम लोग को और बता तो मोहम्मद अता फरमा उनके बताए हुए तरीके पर हमको अमल करने की तौफीक रफीक अता फरमा। मालिक मौला जेरवे जैन जन्नत की नस्ल को उनकी औलादों को बेईमानी से बचा ले, बेईमानी से बचा ले, बेईमानी से महफूज फरमा दे। मौला ईमान की दौलत अता फरमा, ईमान पर इस्तकामत अता फरमा, ईमान पर इस्तकामत अता फरमा। मालिक मौला जो रास्ते से बेरास्ता हो गया उनको कामे ले आए अता फरमा, जो रास्ते पर हम लोग उनको रब्बे करीब इस्तकामत अता फरमा। मालिक मौला जितने भी मुझे दुआओं को नहीं कहा उन सब की दुआओं को कबूल बना। मौला जितने भी भाई और बहने जितने भी दाहिन और दायरा इन मुबारक आसमान आसमानों की नियत से घरों से निकले उनकी हाजिरी को कबूल बना। और जो किसी मजबूरी के तहत इन आसमानों से हाजिरी से दूर रह गए मौला उनको भी हाजिरी देने को वालों के बराबर सवाब और आज बनवा। मालिक मौला हम सब को अपनी खबर में हम सब को मैदान मैसर में सरकारी शेर के शेर दुनत और हजरत रजी अल्लाह तआला की माजियत अता फरमा, उनका साए करम अता फरमा, उनका मालिक मौला फैलान खास अता फरमा। मालिक मौला मुशाहिद मिल्लत रजी अल्लाह तआला के मदार मुबारक की रहमत और नूर की बारिश नाजिल फरमा। ये बंद करते नहीं लगने दे उम्मीद मौला तमाम मेरे खानदान के मर्द औरत जितने भी ईमान और तब दुनिया की क्रांति के साथ दुनिया से गए उन सब की पाल पाल मरबर फरमा। फिर खुशूर मेरी बंदी जी शारिया फातिमा मरुमा और मकबूरा और मेरी भांजी रजिया शाहीन मरुमा मकबूरा की अरवाए सही बात को तमाम गुनाहों से माफ हो। मालिक मौला उनको हम सब को मैदान कयामत में ईमान की सलामती के साथ मुलाकात फरमा। मालिक मौला हम सब की दुआओं को कबूल फरमा। जो कारोबार खराब हो गए उनके कारोबार को सुधार अता फरमा। जो रब्बे करीम ना आ सके उनको भी मकबूल डाल दिया अता फरमा। जितनी मजबूरी के लिए मजबूरी होकर रह गए मौला तू जानता है उनकी मजबूरी उनकी मजबूरी को दूर फरमा दे और वो जल्द से जल्द हमारे करीब फरमा दे। उन सब को आपने मुलाकात फरमा दे। मालिक मौला यहाँ से लेकर कयामत के मैदान तक इन बुजुर्गों का साए करम उनको चाहिए उनका साए करम अता फरमा। मालिक मौला जो लोग कल आदमियाँ देकर चले गए उनको भी अता फरमा और जो आदमी देने के लिए आए ये रुके हैं उन सबको भी माला माल फरमा। सबकी रब मेरी तमन्नाओं को पूरा फरमा। सबकी मुबारक में हाजिर को कबूल फरमा। मौला सब पर अपनी रहमतें फरमा, सब पर अपना करम फरमा। मालिक मौला हम सब सबको हिदायत कामला पर यकीन अता फरमा। मौला हम सबको हिदायत कामला का नूर अता फरमा। मालिक मौला हम सबको अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलने की सच्ची तौफीक अता फरमा। ये बद करते नहीं लगते दे ना हो तुझसे मायूस होंगी दुआ शामियाना हो परे जलील पाता हो उम्मत पर कुछ तरह से मोहम्मद की पहचान रहे कुछ रहे या न रहे पर ये तो आए के खुदा नदा के वक्त सलामत हमारा ईमान रहे नदा के वक्त सलामत हमारा ईमान रहे नदा के वक्त सलामत हमारा ईमान रहे। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا نبينا سيدنا عمرنا بابا وعليه الكرام والتهيل الكريم مبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله
आपको अपना बने आप।